गुजरात दिमाग से एक बार फिर सूरह खान की तिलावत फरमा कर गुज़श्ता शब शहीद होने वालों को रूहों को शाद फरमाएं। ज़ैन अली और अज़हर अली ये दो हुसैनी जवान शहीद हुए और जो ज़ख्मी हैं उनकी सेहत के लिए दुआ फरमाएं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم صلوات الله برادران عزیز مکتب حسینی میں درس توحید کا سلسلہ جاری ہے اور انسان سازی کا سفر جاری طول تاریخ میں اگر غائر نگاہوں سے جائزہ لیں خصوصیت کے ساتھ گزشتہ 1400-1500 برسوں میں تو آپ دیکھیں گے بشرطے کہ غائر نگاہوں سے جائزہ لیں اور آپ کی آنکھوں پہ کسی تعصب کی عینک نہ تو آپ دیکھیں گے کہ اس مکتب حسینی نے کتنے اچھے انسان خلق کیے ہیں انسان سازی کا مکتب ہے سبحان اللہ اس کی اصالت تاریخ میں آپ کو نظر آ جائے گی مجھے یاد آتا ہے ایک انتہائی معتبر محقق اور عالم کا یہ مقالہ جس میں انہوں نے لکھا تھا کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک
सबसे बड़ी अक्सरियत अगर हमें कहीं मिलती है तो वो करबला में इमाम हुसैन के साथ। किसकी अक्सरियत? इंसानों की। अच्छे इंसानों की अक्सरियत, नेक इंसानों की अक्सरियत, खुदा वालों की अक्सरियत, साहिबान किरदार की अक्सरियत, साहिबान अखलाक की अक्सरियत। खुदा की कसम ये अक्सरियत, ये 72 की तादाद अगर उहद में भी नजर आ जाती तो हमारे लिए मकाम शुक्र था। تاریخ کا مطالعہ کیجئے، اقلیت و اکثریت کی بات تب سمجھ میں آئے گی۔ انسان سازی کی تحریک کہاں کامیاب ہے کہاں ناکام، انسان کدھر ہیں اور انسان کے مقابلے میں پھر جو بھی آ جائے، یا وہ حیوان ہوگا یا حیوان سے بدتر۔ بدر سے لے کر احد سے لے کر تمام اسلامی تاریخ میں جو جنگیں ہوئی ہیں آپ دیکھ لیجیے، آج بھی دنیا میں انتخابات ہوتے ہیں، الیکشنز ہوتے ہیں اور بڑی بڑی اکثریتوں سے لوگ کامیاب ہو کر اقتدار پر آتے ہیں، لیکن یہ جو کامیاب ہونے والے ہیں یہ دنیاوی مفادات کے وعدوں پر بھیڑ اکٹھا کرتے ہیں۔ دنیاوی مفادات کے وعدوں پر اگر ہم کامیاب ہو گئے تو تمہیں زمین ملے گی، ہم کامیاب ہو گئے تمہیں روشنی ملے گی، ہم کامیاب ہو گئے تو اناج سستا ہو جائے گا، ہم کامیاب ہو گئے تو پانی کا مسئلہ حل ہو جائے گا، ہم کامیاب ہو گئے تو تمہاری تنخواہوں میں اضافہ کر دیں گے، ہم کامیاب ہو گئے تو یہ ہو جائے گا اور وہ ہو جائے گا، اور اس کے بعد بھی بھیڑ اکٹھا کرنا مشکل ہوتا ہے۔ شہداء ابو عبداللہ الحسین کے کوئی ہے جو کہے کل مرنا ہے، کل ہمارے خیمے لوٹے جائیں گے، کل ہمارے اہل بیت اسیر ہوں گے اور پھر بھی 72 کی اکثریت موجود ہے؟ تاریخ میں کوئی ایسا لیڈر اور رہنما اور پیشوا دکھائیے جو کربلا جیسے ماحول میں 72 نفوس کے ساتھ نظر آئے۔ حد ادب ہے، اسی لیے میں نے کچھ زیادہ نہ کہہ کر صرف احد کا حوالہ دیا۔ سربلند ہونا تھا، کس کی جنگ تھی، کس کے خلاف میدان میں کون تھا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تکبیر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔
رسول اللہ موجود رسول اللہ کے وعدے رسول اللہ کے وعدے اور ان وعدوں کے باوجود فرار یہ فرار صرف تاریخوں میں نہیں لکھا ہے یہ فرار صرف ضعیف روایتوں میں نہیں لکھا ہے یہ فرار قرآن میں لکھا ہوا ہے رسول اللہ اور ان کے وعدوں کے باوجود فرار یہ حسین ابن رسول اللہ اور مصیبتوں کے ہجوم کے باوجود ثبات قدم اور یہ ثبات قدم کربلا سے شروع ہوا ہے کربلا پہ ختم نہیں ہوا کربلا سے شروع ہوا ہے یہ ثبات قدم کا سفر کربلا پہ ختم نہیں ہوا ہے اور اسی لیے ہم ہمیشہ شہداء پیش کرتے رہتے ہیں کل شہید ہوئے آج مجمع کی کیفیت دیکھیں گے یہ ہے انسان سازی کا مکتب یہ ہے انسان سازی کا توحیدی مکتب یہ مکتب سب سے بڑی نعمت ہے فرہنگ انسانی کے لیے یہ مکتب حسین سب سے بڑی نعمت ہے تہذیب بشری کے لیے اگر یہ جنون ہے تو اس جنون پر دنیا بھر کی عقلیں نثار مکتب حسینی میں عشق و معرفت کا سفر جاری ہے بے شک توحید اور حسین کے عنوان سے گفتگو ہے بے شک اس گفتگو کی ضرورت پر روشنی ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے تاریخ کے سامنے حسین کا کردار تاریخ کے سامنے علی ابن ابی طالب کا کردار تاریخ کے سامنے محمد ابن عبداللہ صلی اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت آدم علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام تک تمام نبیوں کا کردار جو انہیں نبی نہیں مانتے وہ بھی اچھا انسان مانتے ہیں دانشمند انسان مانتے ہیں دانشور انسان مانتے ہیں انٹلیکچوئل میں شمار کرتے ہیں ریفارمرز میں شمار کرتے ہیں جو نہیں مانتے جو نبوت کے قائل نہیں ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے زمانے کے سب سے بڑے دانشمند تھے انہوں نے ایک نظام قانون دنیا کو دیا نبوت کے قائل نہیں ہیں اس کے تو قائل ہیں کہ عالم بشری کو قانون دیا تو کوئی غیر دانشمند تو نہیں دے سکتا سبحان اللہ سبحان اللہ حضرت آدم سے لے کر حضرت خاتم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے بعد ائمہ اطہار کا کردار تاریخ میں موجود ہے اور پھر ایک اور اسی کے پیرلل زندہ کرداروں کی ایک روایت اور ہے وہ کردار جس میں خضر کا نام آتا ہے وہ کردار جس میں ابو طالب کا نام آتا ہے وہ کردار جس میں عبداللہ کا نام آتا ہے جس میں عبد المطلب کا نام آتا ہے جس میں ہاشم کا نام آتا ہے یہ عرفا کا اولیاء اللہ کا کردار ہے ان سب کو تاریخ بشری دانشمند مانتی ہے صاحب کردار مانتی ہے صاحب عقل و شعور مانتی ہے یہ پوری روایت آتی ہے
حضرت ابو عبداللہ الحسین تک. حسین میں تمام کردار مجتمع نظر آتے ہیں. حسین کے کردار میں یہ سادہ سی بات ہے, آپ کے لیے بہت سادہ سی سامنے کی بات ہے, لیکن بہت سو کے لیے شاید ناقابل فہم ہو. آپ کو تو یہ شرف حاصل ہے نا کہ آپ زیارت وارثہ پڑھتے ہیں. آپ کو معلوم ہے جب آپ سلام کرتے ہیں السلام علیکم یا وارث آدم صلی اللہ. حسین وارث آدم ہے, حسین وارث نوح ہے, حسین وارث ابراہیم ہے, حسین وارث موسیٰ ہے, حسین وارث عیسیٰ ہے. حسین ہی اپنے دور میں آدم ہیں بلکہ فخر آدم. حسین ہی اپنے دور میں نوح ہیں بلکہ فخر نوح. حسین ہی اپنے عہد میں اپنے زمانے میں ابراہیم ہیں بلکہ رشک ابراہیم. حسین ہی اپنے وقت میں موسیٰ ہیں بلکہ فخر موسیٰ. حسین ہی اپنے وقت میں عیسیٰ ہیں بلکہ رشک عیسیٰ. حسین ہی اپنے وقت میں محمد عربی ہیں. محمد فخر حسین, حسین فخر محمد. عیسیٰ تک تو یہ کہتے گئے بلکہ فخرے, بلکہ فخرے نبی. پیغمبر پہ آ کے کیا کہیں گے؟ مجھے کچھ کہنے کی ضرورت ہی نہیں, پیغمبر خود کہہ گئے حسین بنی وانا من حسین. مجھے کچھ کہنے کی ضرورت ہے؟ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے. کوئی مسلمان ہو جو اس حدیث کا انکار کر دے؟ یہ حدیث ہے حسین ہی اپنے وقت میں مصطفیٰ. اتنے اتنی ذہانتوں کا اجتماع, اتنی عقلوں کا اجتماع, اتنی فراستوں کا اجتماع, اتنی عصمتوں کا اجتماع. اتنی عصمتوں کا اجتماع. یہ حسین جس حقیقت پہ قربان ہو جائے اس حقیقت کی جستجو بیدار نہیں ہوتی. یہاں سے عشق خدا پیدا ہوتا ہے. دیکھیں تو صحیح وہ کون حقیقت ہے, وہ کیسی حقیقت ہے, کتنی دل آویز ہے, کتنی دل نشین ہے, کیسا جمیل, کیسا حسین ہے وہ معشوق جس پر حسین جیسے انسان قربان ہو جاتا ہے, جس پر علی جیسے بشر نثار ہوتے ہیں, جس کو محمد جیسے انسان کامل سجدہ کرتے ہیں. دیکھیں تو وہ کون ہے. یہاں سے توحید اور حسین کا عنوان پیدا ہوتا ہے. یہاں سے توحید اور حسین کا عنوان سامنے آتا ہے. حسین تو تاریخ کی ایک زندہ حقیقت ہے نا, جو ماورائی حقیقتوں کے قائل نہیں ہیں, جو ما بعد الطبیعاتی حقیقتوں کے قائل نہیں ہیں, جو میٹا فزیکل ریئلٹیز کے قائل نہیں ہیں, میٹا فزکس ہی کے قائل نہیں ہیں, جو صرف فزیکل ورلڈ تک جن کی نگاہ ہے ان کے لیے بھی حسین تو ایک حقیقت ہے نا. حسین ایک حقیقت ہے, علی ایک حقیقت ہے, محمد ایک حقیقت ہے. یہ شعرا کے خیالی پیکر تو نہیں ہیں, یہ داستان ترازوں اور افسانہ نگاروں اور ناول نویسوں کے تخلیق کردہ پیکر تو نہیں ہیں, یہ تو تاریخ کے جگمگاتے ہوئے زندہ پیکر ہیں. ان حقیقتوں نے خود کو جس حقیقت کبریٰ پر قربان کر دیا, عقل بشری اس کی جستجو کا حکم دیتی ہے یا نہیں؟ سادہ سا سوال ہے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ اور دل
दलीलें जो नजरी दलीलें अकली दलीलें मंतकी दलीलें कलामी दलीलें इरफानी दलीलें किताबों में लिखी हुई हैं वो सब नाकाफी हैं। सबूत हक के लिए बस हुसैन काफी है। हुस्न में हुसैन ऐसा जज्ब थे कि किसी जख्म का एहसास ही ना हो। कौन है वो माशूक जिसका कलाम इतना दिलावेज है कि हुसैन के सर व तन में जुदाई हो गई लेकिन उसके जुमले हुसैन की जबान पर। कौन है वो माशूक? ये हुसैन नौके नैज़ा पे किसकी बातें कर रहे हैं? ये अम हसिबत अन्ना अस्हाबल कहफ वर्रकीम कानू मिन आयातिना अजबा किसका जुमला है? कितना दिलावेज, कितना हसीन, कितना दिलनशी, कितना जज्जाब हुसैन। हुसैन कौन? हुसैन हुसैन खुद जाने फसाहत, हुसैन खुद जाने बलागत, हुसैन खुद ना खुदाए सुखन, हुसैन ना खुदाए सुखन इब्ने ना खुदाए सुखन, हुसैन साहिब नहजुल बलागा का बेटा, हुसैन साहिब जवामिउल कलम का फरजंद। हुसैन के नाना कौन जिन्होंने कहा आना अफसहुल अरब अना अफसहु मन नतक बिद्दाद, मुझसे बड़ा कोई फसीह पैदा नहीं हुआ। पैगंबर ने फरमाया है, पैगंबर ने कहा उती तो जवामे अल कलेम, मुझे जवामे कलिम अता किए गए। इस फकरे का तर्जमा मैं अपने अंदाज से पहले कर चुका हूं, शायद आपके जहनों में महफूज होगा। जवामे कलिम के मानी है कि मुझे अल्फाज के कूजों में मानी का कौसर समोने का हुनर अता किया गया। हुसैन जाने फसाहत, फरजंदे फसाहत, पेदारे फसाहत। हुसैन जाने बलागत, फरजंदे बलागत, पेदारे बलागत। सरकार सैयद शहदा के चंद जुमले सुना दूंगा तो आप हमेशा सारी बातें भूल जाएंगे। चंद फकरे, कितने हसीन है, कितने जमील है। लेकिन इस वक्त मैं जो अर्ज कर रहा हूँ वो ये कि ऐसा हुसैन नोके नज़ा पे किसके जुमले दोहरा रहा है? कौन है जिस पे ये निसार हो गया, किसके जुमले दोहरा रहा है? यहां से तौहीद और हुसैन का उन्वान उभरता है। तवज्जो है, हुसैन के मकतब में आकर समझ में आती है तौहीद क्या है। वो कौन सी हकीकत है जिसने अपना तारुफ कराया है ये कहकर अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल हय्युल कय्यूम। कौन है, किसकी सदा है, किसकी आवाज है? ला तअखुज़ुहु सिनतुन वला नौम। कौन है? अब यहां पर जरा सा मकतबी बहस हो जाए। कल मैंने गुजारिश की थी कि अल्लाह हो मुब्तदा है, जुमला शुरू हो रहा है। मुब्तदा मारिफा होता है अक्सर, उमूमन असल यह है कि मुब्तदा मारिफा हो। वो इस्तिस्नाई सूरतें हैं कि मुब्तदा ना किरा हो। यहाँ मारिफा है बल्कि इसमें आलम है, इसमें जलाला है, इसमें ज़ात है।
یعنی جو معرفہ ہے اس کے معنی کیا ہے میں نے عرض کیا تھا کہ یہ معرفہ معمولی تعریف کے اعتبار سے معرفہ نہیں ہے یہ عمومی جو ادبیات میں معرفہ کی تعریف ہے وہ معرفہ نہیں ہے یہ وہ معرفہ ہے جو فطرت انسانی کے نزدیک معرفہ ہے فطرت بشری میں فطرت انسانی میں ایک حقیقت ہے جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ بچے کو احساس ہوتا ہے کہ باپ ہے بچے کو ادراک ہوتا ہے کہ باپ ہے بچے کو یقین ہوتا ہے کہ باپ ہے باپ کا چاہے نام نہ معلوم ہو صفات نہ معلوم ہو مرتبے نہ معلوم ہو خصوصیات نہ معلوم ہو اتنا معلوم ہوتا ہے کہ کوئی باپ ہے اسی طرح فطرت بشری میں یہ چیز موجود ہے کہ کوئی ہے اسی لیے دنیا کا بڑے سے بڑا ملحد بھی اس کے ذہن میں جستجو موجود رہتی ہے کہ آخر کون ہے زیادہ سے زیادہ تھکار کے یہ کہہ دیتے ہیں کہ مجھے بلا کے یہاں آپ چھپ گیا کوئی مجھے بلا کے یہاں آپ چھپ گیا کوئی وہ مہمان ہوں جسے میزبان نہیں ملتا زیادہ سے زیادہ یہ کہہ دیتے ہیں یا پھر انکار کر دیتے ہیں وہ والا انکار جو جستجو میں ناکامی کے نتیجے میں سامنے آ رہا ہے کوئی نہیں ہے خدا ابھی ایک کیا کہوں بعض الفاظ متانت ممبر کے بھی خلاف ہیں اور عام طور پر ہماری تہذیب کے خلاف ہیں مگر کبھی کبھی حس سے ظرافت اسے برداشت کر لیتی ہے بھائی ظرافت بھی تو کوئی چیز ہے نا اور یہ خاص وہ چیز ہے جو انسانی فطرت کا حصہ ہے تو اب میں ایک لفظ استعمال کر رہا ہوں امید ہے کہ آپ حضرات برا نہیں مانیں گے آج کل بھی ایک صاحب ہیں ایک سٹھیائے ہوئے بزرگ ہیں کیا کہنے سائنس کی دنیا میں جن کا نام ہے اسٹیفن ہاکنگ ان کی تازہ کتاب آئی ہے گزشتہ سال اور انہوں نے یہ فرما دیا کہ کہیں کوئی خدا نہیں ہے کہیں کوئی جنت نہیں ہے کہیں کوئی جہنم نہیں ہے لیکن میں لفظ استعمال کرنے سے پہلے عرض کر چکا ہوں آپ کی رگ ظرافت کو چھیڑ چکا ہوں اور وہ مغرب جو فریڈم آف اسپیچ کا قائل ہے کم سے کم اتنا مزاح تو برداشت کر سکتا ہے جو نبیوں کی توہین کرتا ہے ولیوں کی توہین کرتا ہے میں تو توہین کا ارادہ ہی نہیں رکھتا میں تو مزاحن کہہ رہا ہوں ان کی عمر بھی ماشاءاللہ اتنی ہی ہے اس لفظ کے مستحق ہیں یعنی لغوی اعتبار سے بھی مستحق ہیں کہہ دیا خدا نے یہ تھکا ہارا ہوا ذہن ہے اور اب ایک جملہ کہہ رہا ہوں یاد رکھیے گا اسٹیفن ہاکنگ جیسے لوگ وہ جس تہذیب میں پروان چڑھے ہیں بے شک جن کتابوں کے سائے میں پروان چڑھے ہیں ان کتابوں میں جس خدا کی تصویر ہے وہ خدا کبھی ان کی سمجھ میں نہیں آ سکتا اگر انہیں خدا کی تلاش ہے تو قرآن اور نہج البلاغہ میں تلاش کریں قرآن ہی خدا نہج البلاغہ کے خدا کا انکار ممکن نہیں ہے ممکن نہیں ہے بہرحال یہ تو درمیان میں بات آ گئی تھی
इनकार और इस शिद्दत से इनकार, फिर उस इनकार का प्रोपेगेंडा, इसके पीछे छुपा हुआ एतराफ है। इस इनकार और शिद्दत से इनकार, इसके पीछे एतराफ है। फितरत आशना है उस हकीकत कुबरा से, इसलिए कुरान शुरू करता है फितरत को मुखातब करके। अल्लाह हो वो हकीकत जो तुम्हारे नफ्स में छुपी हुई है, ला इलाहा इल्लाहू उस हकीकत के अलावा कोई माबूद नहीं है। यानी तुम्हें जो हकीकतें बाहर नजर आ रही हैं, जो दावत दे रहे हैं, जो तुम्हें असीर बनाना चाहती हैं, जो तुम्हें गुलाम बनाना चाहती हैं, जो तुम्हें अपने सामने झुकाना चाहती हैं, हरगिज उनके सामने ना झुकना। ये सब झूठे माबूद हैं, बस वही हकीकी माबूद है जिससे तुम्हारी फितरत आशना है। इसलिए यहाँ गुफ्तगू हुई अल्लाह ला इलाहा इल्ला हू पे खत्म हुई ना। ये हू किधर इशारा है? आप कहेंगे ये हू अल्लाह की तरफ इशारा है। अच्छा, एक जगह शुरू ही होती है हू से बात। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम कुल, ये कुल के बाद जो हुआ है ये किसकी तरफ इशारा है? वो हकीकत कुबरा जो तुम्हारे नफ्स में है, जिससे तुम्हारी फितरत आशना है, जिसके नाम से भी तुम वाकिफ नहीं हो, उसका नाम अल्लाह है। कुल हुवल्लाह अहद, और वो एक है। कुल हुवल्लाह अहद, ये सूरह मुबारक है। इखलास का आगाज हू से है, और यहाँ पर अल्लाह ला इलाहा इल्ला हू अल हय्युल क्यूम, अल्लाह ही है, उसके अलावा कोई माबूद नहीं है। तवज्जो रखिएगा। अब वो जो मैंने अर्ज किया था कि मकतबी बहस है थोड़ी सी, ये ला इलाहा इल्ला हू हो या ला इलाहा इल्लल्लाह हो, जो जुमला हमारी जबान पे आता है, इसमें एक लफ्ज छुपा हुआ है, वो ग्रामर की मजबूरी है। ला इलाहा मौजूदुन इल्लल्लाह, इसके बगैर मानी नहीं बनेंगे। या ला इलाहा मुमकिनुन इल्लल्लाह, दो ही चीजें यहाँ छुपी हुई हो सकती हैं कि कोई माबूद मुमकिन नहीं है सिवाय अल्लाह के, या कोई माबूद मौजूद नहीं है सिवाय अल्लाह। अब इसके बाद जो इसमें बहसें हैं वो जाहिर है कि मिंबर शायद इजाजत ना दे उन मबाहिस को छेड़ने का, इसलिए सिर्फ ये गुजारिश कर रहा हूं कि यहां पर तवज्जो फरमाएं कि बाज हजरात ने इसका तज़िया किया है, ला इलाहा मौजूदुन इल्लल्लाह या ला इलाहा मुमकिनुन इल्लल्लाह, दोनों सूरतों में बाज सवालात उठ खड़े होते हैं। अगर हम कहते हैं कि ला इलाहा मुमकिनुन इल्लल्लाह, कोई माबूद मुमकिन नहीं है सिवाय अल्लाह के, तो अल्लाह के माबूद होने के सिर्फ इम्कान का बयान होगा, वाह वाह वाह, वुकूअ का नहीं। आप कह रहे हैं मुमकिन नहीं है ना, लेकिन वाकिअ भी है, मौजूद भी है, ये ऐलान तो नहीं हुआ। और अगर कहते हैं ला इलाहा मौजूदुन इल्लल्लाह, कोई मौजूद नहीं है सिवाय अल्लाह के, तब भी मसाइल है। बिलफिल मौजूद नहीं है, लेकिन क्या इम्कान भी नहीं है? तवज्जो है। तो ये ला इलाहा इल्लल्लाह का कलमा समझना और इस ताबीर को अच्छी तरह से
वाजे करना खुद एक बड़ा मरहला है, लेकिन अगर अदबियात के सहारे से आगे बढ़ेंगे तो मसाइल पैदा होते चले जाएंगे। और अगर मकतबे हुसैनी में आकर विजदानियात के सहारे से आगे बढ़ेंगे तो मसले नहीं पैदा होंगे, हर मसले का हल मिलता चला जाएगा। कोई माबूद नहीं है, तवज्जो रखिएगा, कोई माबूद नहीं है सिवाय उस एक माबूद के जिससे तुम्हारी फितरत आशना है। ये तर्जमा जहन में रहे, जिससे तुम्हारी फितरत आशना है, जिससे तुम्हारा जमीर आशना है, जिससे तुम फितरी तौर पर वाकिफ हो, आशना हो, चाहे वो इजमाली मारिफत है, उसके अलावा कोई माबूद नहीं है। लफ्ज माबूद जहन में रखिएगा। ये माबूद पे क्यों जोर है? माबूद पे जोर इसलिए है, आप हजरात समझते हैं कि तौहीद के मानी है कि हम ये इकरार करें कि कोई खालिक नहीं है सिवाय एक खालिक के। बहुत से दुनिया में ऐसे हैं जो ये तो तस्लीम करते हैं कि एक के अलावा दूसरा खालिक नहीं है, मगर माबूद कहते हैं उसके अलावा भी हैं। वाह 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 वाह, ये मुश्किल है, तवज्जो है, बेशक। ये लफ्जी बहस नहीं है, जौहर बहस को अच्छी तरह समझने की कोशिश करें। आपसे मिला हुआ मुल्क है हमारा ताल्लुक, जहाँ से वेदांत का फलसफा है और बहुत कदीम मजाहिब है, वहाँ पर सनम परस्ती होती है, बुत परस्ती होती है, बहुत से माबूद हैं, मगर वो सब कहते हैं कि खालिक एक ही है। तवज्जो है, तवज्जो है, अच्छी तरह छोटे बड़े सब तवज्जो दें। वो कहते हैं कि जनाब इस कायनात का बनाने वाला, उनकी जबान में अगर कहूँ तो वो कहते हैं इस सृष्टि की रचना करने वाला वो एक ही है और वो निराकार है, उसकी कोई शक्ल सूरत नहीं है, उसका कोई बुत नहीं बन सकता। उसका कोई बुत नहीं बन सकता, एतराफ करते हैं सब, उसका कोई बुत नहीं बन सकता, उसकी कोई तस्वीर नहीं बन सकती, उसका कोई खाका नहीं बन सकता, वो है, उसी ने बनाया है, उसके अलावा कोई नहीं है जिसने बनाया, और खालिक एक है। यानी खालिक की वहदत में बहस नहीं है, माबूद की वहदत में बहस है। खालिक तो वो है, मगर चूंकि रिस्क हमें इनसे मिलता है इसलिए हम इनकी भी पूजा करते हैं। खालिक तो वो है, लेकिन चूंकि कुव्वत हमें इनसे मिलती है इसलिए हम इनकी भी परस्तिश करते हैं। खालिक तो वो है, मगर चूंकि हिफाजत हमारी ये करते हैं इसलिए हम इनके सामने भी सजदे-ए-रेज होते हैं। खालिक तो वो है, मगर बज़ाहिर हमारे रब ये है इसलिए हम इनकी भी पूजा करते हैं। खालिक की वहदत में बहस नहीं है, माबूद की वहदत में बहस है। इसीलिए कल मैंने एक जुमला कहा था कि जनाबे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी ने जो कहा है, हक्का के बिनाए ला इलाहा इल्ला हुसैन, यहां बहुत बड़ी मानवियत पोशीदा है। सिवाय खुदा के तमाम बातिल माबूदों का इनकार करना भी आसान नहीं है जब तक इस इंसान हुसैन से कुव्वत हासिल न करे। मगर देखिए नए मंदिर बन रहे हैं, एक से एक आलीशान मंदिर मगरिब में बन रहे हैं, मशरिक में बन रहे हैं, अमेरिका में बन रहे हैं, लंदन में बन रहे हैं, हिंदुस्तान में बन रहे हैं, हर जगह बन रहे हैं। आज भी सनम साजी, और वो कुर्सी पे बैठने वाले भी वैसे ही होते हैं, उन्हें मालूम है इन्हीं ने बिठाया है, फिर उन्हीं को
बंदा समझने लगते हैं। जैसे परस्तिश करने वाले नादान, वैसे ही परस्तिश करवाने वाले नादान। नादानियों के हुजूम में जिंदगी बसर हो रही है। अरे कोई पत्थरों से बुत तराशता है? आप अपने जैसों को बुत बना देते हैं? बना देते हैं? और वो बुत, बुतों का फिर सिलसिला होता है, छोटा बुत बड़े बुत की परस्तिश करता है। जनाब इब्राहिम का वाकया मालूम है ना, वो सारे छोटे बुतों को तोड़ के उन्होंने असलहा बड़े बुत के शाने पे रख दिया था। आज भी यही होता है, छोटे बुत जितनी हरकतें करते हैं फिर बाद में बड़े बुत के शाने पे रख देते हैं। बड़े बुत अपने काम छोटे बुतों से निकालते हैं और छोटे बुत अपने ऊपर आने वाले इल्जाम बड़े बुत पे डाल देते हैं। ये बुतों की सियासत भी बहुत अजीब है। ये बुतों की सियासत भी बहुत अजीब है। इस बुतों की सियासत के दौर में भी अगर राह नजात है इंसान के लिए तो हुसैन हक्का के बिना। हुसैन पत्थर का बुत हो तो ठोकर मारो हुसैन के अंदाज में। तख्त पे बैठा हुआ बोलता हुआ बुत हो तो उसे ठोकर मारो हुसैन के अंदाज में। हुसैन की ठोकर जिस बुत को लगती है वो ऐसा चुप होता है कि हुसैन की नस्ल से भी बैत नहीं मांगता। हकीकत को मुनकशिफ करना हो, तौहीद की हकीकत जलवागर करनी हो, तौहीद के दामन से वाबस्ता होना हो, वाकयन फरजंद तौहीद बनना हो तो मकतब हुसैन में आओ। ये बात जो कल मैंने कही थी वो दोहरा रहा हूँ और मुसलसल दोहराऊंगा। मुमकिन नहीं है आपके हुसैन के बगैर कोई अहले तौहीद बन जाए, क्योंकि अहले तौहीद होने की सबसे बड़ी शर्त क्या है? ये तो नहीं है कि हाँ लातो हुबल उज्जा भी हैं और अल्लाह भी है, ये तो नहीं है ना तौहीद। अब तो लातो हुबल उज्जा के सिर्फ नाम रह गए, अब उनकी जगह कुछ और किरदार है, अब उनकी जगह कुछ और किरदार है। बज़ाहिर खिदमत हरम भी हो रही है और खिदमत इंसानियत भी हो रही है और खिदमत खिदमत इस्लाम भी हो रही है और सब हो रही है, मगर बबातिन ये सब मिसदाक है अमीरुल मोमिनीन अलैहि सलातो वसलाम के उसी इरशाद मुबारक का कि फरमाया अल कलिमतु हक्कुन युरादु बिहल बातिल। कलिमा इनकी जबान पर हक है मगर मुराद बातिल है। वाह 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 व
कलिमा हक है मगर मुराद बातिल है। इस चीज को अगर जलवागर देखना हो तो आज की आलमी सियासत में देख लीजिए। हर हुक्मरान सच बोलता है मगर कितना बड़ा झूठ होता है वो सच। हर सियासत मदार सच बोलता है मगर कितना बड़ा झूठ होता है वो सच। तवज्जो है। अब आज कह लेने दीजिए जो कुछ कह रहा हूं। दिल जख्मी है बेशक, आप सब मजरूह हैं, आप सब के दिल जख्मी हैं, इंसानियत जख्मी है। इसलिए जुमले अर्ज कर रहा हूं, अल कलिमा तो हक कौन युराद बिहल बातिल, कलिमा हक है मुराद बातिल है। और उसका सबब है, आज जितना कुछ मैं पढ़ गया इतना भी शायद पढ़ने की सकत थी नहीं शुरू में। अब यहाँ पर बेख्तियार जहन में वो बात आ रही है जो सरकार सैयद शहदा अबू अब्दुल्लाह अलैहि सलातो सलाम ने इरशाद फरमाई। आपके ये जुमले नूर के हरफों से लिखे हुए हैं और इन्हें आप चाहें तो सोने के हरफों से लिखें, लिख कर आवेजा करें। फरमाते अन्नासो अबीदु दुनिया वद्दीन लअकुन अला अलसनतहिम, लोग बंदगाने दुनिया हैं, अबीदु दुनिया दुनिया के बंदे हैं, बंदगाने खुदा नहीं है। अन्नासो अबीदु दुनिया, ये बंदगाने दुनिया है, बंदगाने खुदा नहीं है। एक एक फितरा अजीम है। वद्दीन लअकुन अला अलसनतहिम, और दीन तो इनकी जबानों पर बस इस तरह है जैसे चटनी। यहूतूनहु मा दर्रत मआयशहुम, जब तक इन पे हुन बरसता रहता है। मा दर्रत मआयशहुम, जब तक हुन बरसता रहता है, जब तक दुनिया इन्हें हासिल रहती है तब तक ये दीन को चुभलाते रहते हैं। और जब इनकी आजमाइश होती है तो दीनदार बहुत कम रह जाते हैं। आदम से लेकर आज तक ये फिक्रे तारीख को परखने के लिए काफी हैं। किसके फिक्रे हैं ये? हजरत इमाम हुसैन अबू अब्दुल्लाह सैयद शहदा शहीद करबला। लोग बंदगाने दुनिया है, लोग सगाने दुनिया है। वद्दीन लअकुन अला अलसनतिहिम, दीन तो इनकी जबान पर। अब हर शख्स अपने नफ्स का जायजा ले सरकार सैयद शहदा के इस इरशाद की रोशनी में। दिल में तौहीद कितनी जलवा फरमा है, कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह की तासीर हमारे अमल से कितनी जाहिर हो रही है। हम कहां कहां किसके सामने झुक जाते हैं, किससे मुसालहतें कर लेते हैं, कहां कहां हमारे उसूल फुरू बिखर के रह जाते हैं, कहां कहां हमारा मजहब फरामोश हो जाता है अपने दुनियावी और वक्ती मफादात के सामने। बेशक बेशक तवज्जो है। किस किस चीज को हम माबूद बना लेते हैं, यहाँ तक कि दूसरे खारिज में, हमारे वजूद के खारिज में जो बुत हैं उन्हें छोड़ दीजिए, सबसे बड़ा बुत हवाए नफ्स इंसानी। सबसे बड़ा बुत हमारी ख्वाहिश नफ्सानी। कुरान मजीद ने
जहां बुतों का तस्करा किया है वहां हवाए नफ्स का भी तस्करा किया। हवाए नफ्स को एक बुत करार दिया है, हवाए नफ्स की परस्तिश को शिर्क करार दिया है। अब सब अपनी जगह, हर कलिमा को अपनी जगह सोचे कि वो किस कदर बंदे नफ्स है, कितना बंदे खुदा। कहां का हमारा दिल चाहता है और दिल की चाहत के आगे हम मजबूर हो जाते हैं। जब दिल कहीं झुका रहा हो और खुदा उठा रहा हो तो देखिए आप झुकते हैं या उठते हैं। मीजान आपके हाथ में, मेयार आपके हाथ में, ये थर्मामीटर ईमान का आपके अंदर मौजूद है, किसी बाजार से लाने की जरूरत नहीं है कि पेशानी पे रख के देखें कि कितने दर्जे का ईमान है। कितने दर्जे का ईमान है ये किसी थर्मामीटर को बाहर से खरीदने की जरूरत नहीं है, आपके नफ्स के अंदर मौजूद है, मौजूद है। कहां नफ्स आपका क्या मुतालिबा कर रहा है, कहां आप बखातिर खुदा नफ्स की मुखालिफत कर रहे हैं। ये तरबियत मुमकिन नहीं है, फिर कह रहा हूं मुमकिन नहीं है जब तक के इंसान मक्तबे हुसैनी में ना आ जाए, जहां उन किरदारों का तस्किरा होता है कि कुल ईमान कुल कुफर पर फतह पाने के बाद भी सर कलम करते हुए जुदा हो जाता है और मौलाना रोम दाद देते हैं। जंगे अहजाब, जंगे खंदक, अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम, एक जुमला ठहर कर कह रहा हूं, सब पढ़ जाते होंगे, मैं भी पढ़ जाता हूं कभी कभी बगैर बीच में कुछ शर्त लगाए हुए, कभी कभी वजाहत नहीं की जाती मगर वजाहत मुजमर होती है। अली उस मासूम का नाम है जो मुमकिन नहीं है कि जिंदगी में कभी चश्मे जदन के लिए भी जिसपे नफ्स गालिब आया हो। और अली पर अगर अली का नफ्स गालिब आया भी है तो वो नफ्स अली नहीं, नफ्स रसूल है। अली जैसा नफ्स भी तो हो किसी के पास, इसलिए ये सोचा भी नहीं जा सकता कि अली पे नफ्स गालिब आ सकता है उस माना में जिस माना में हम पे गालिब आता है। फिर ऐसे मारके में ठहर जाना ये दर्श देने के लिए है, ये मैदान जंग और आलम कारजार में भी शमे तौहीद को रोशन रखने के लिए है कि देखो अली कभी हाशमियत की खातिर, कभी खानदान की खातिर, कभी नफ्स की खातिर, कभी रिश्ते की खातिर जंग नहीं करता, जब भी जंग करता है ला इलाहा इल्लल्लाह के लिए जंग करता है। जंग अमीरुल मोमिनीन, इतनी बड़ी जंग है, पैगंबर ने फरमाया कि कुल्ले ईमान कुल्ले कुफर के मुकाबले में जा रहा है और फातिह हो गए, और उसके बाद उसने गुस्ताखी कर दी रूए मुबारक पर तो आप रुक गए, और फरमाया उस वक्त मुझे गुस्सा आ गया था, मैं नहीं चाहता था कि मेरा नफ्स शरीक हो। अब ये जुमला मौलाना रूम ने नकल किया है और दूसरे हजरात ने नकल किया है, इस जुमले की जिम्मेदारी उन पर, मगर अगर ये है ये जुमला इसी तरह तो ये दर्श के लिए है। इस हद तक अपने नफ्स से बुलंद होना जिस मकतब में सिखाया जाता हो वहां से तौहीद मिलेगी।
इसलिए कह रहा हूँ कि मुमकिन नहीं है कहीं और से आपको तौहीद मिल जाए। क्या कहने सुभान अल्लाह सुभान, वो तौहीद जो तौहीद कुरानी है, वो तौहीद जो तौहीद मुहम्मदी है, वो तौहीद जो तौहीद मुस्तफ़वी है, वो तौहीद जो तौहीद मुर्तज़वी है। अगर जनाब मूसा के और फिरौन के जमाने के लोग ईमान लाते हैं ये कहकर कि हम ईमान लाए मूसा और हारून के खुदा पर, तो हमें जेब देता है और हक पहुंचता है कि हम कहें हम ईमान लाए अली और हुसैन के खुदा पर। मोतबर होगी मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम आपकी जबान से कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सिर्फ उसी वक्त कबूल करेंगे जब आप इस जज्बे इस शुऊर इस मारिफत के साथ आए कि हम ईमान लाए रब्बे अली और हुसैन का। कौन अली कौन हुसैन, ये अय्याम इसी समझने के लिए, इसी हकीकत को समझने के लिए दो मुहर्रम है आज। बस गुफ्तगू तमाम हो गई। दो मुहर्रम यानी हुसैन करबला आ गए। आप सुनते रहते हैं, कोई ताजा बात थोड़ी आपके सामने अच्छा नहीं होता। चलते चलते हुसैन का रहवार रुक गया, जैसे ये भी नाकाए रसूल की तरह मामूर हो। और इमाम ने पूछा कि ये कौन सी सरजमीन है, और जब बताया गया कि करबला है तो आपने दस्त दुआ बुलंद कर दिया। اعوذ بك من الكرب والبلاء। और उसके बाद ये ऐलान भी फरमा दिया, ऐलान फरमा दिया साथ में जो असहाब थे, अज्जा थे, बेटा था, भाई था, सबको बता दिया कि यही जगह है जहाँ हमारे खून बहाए जाते हैं, यही जगह है जहाँ हमारी कब्रें बनेगी, यहीं खेमे लगा दो, खेमे लगा दो। बस वक्त तमाम हो चुका और मुझे ताकत भी नहीं होती है कि मसाइब पढ़ूं। मेरा भी तो दिल चाहता है कि कोई और मसाइब पढ़े और मैं गिरिया हूँ। मसाइब पढ़ने का सवाब अलग है, गिरिया करने का सवाब। सादिक ने फरमाया जब मेरे जद्द मजलूम का तज़किरा हो बुलंद आवाज से गिरी। इमाम ने फरमाया किसी पर गिरिया किसी पर आहोजारी रवा नहीं है मगर हुसैन। हदीस हदीस रिवायत है इमाम सादिक से। मसाइब पढ़ने होते हैं, जो भी जाकिर है उसकी मजबूरी होती है कि वो खुद को जब्त करता है, अपने सीने पे पत्थर रख लेता है और मसाइब बयान करता है। बाज रिवायतों में ये भी है कि करबला पहुंचना कितनी बड़ी मुसीबत है, जाहिरी एतबार से कितनी बड़ी मुसीबत है। बाज किताबों में है रिवायत है, इसलिए जिक्र कर रहा हूँ, इशारा कर रहा हूँ, अभी इस रिवायत की तनकीद और तजिए का मौका नहीं है। मदीने से लेकर मदीने वापस होने तक ये पूरा सफ़र मुसीबत है,
इसमें कहते हैं कि बीबी ज़ैनब सिर्फ दो मरतबा गश खा के गिरी। सांचे में ढाल दे माबूद, उम्मत इस्लामिया को मारिफत करबला अता कर दे। परवरदिगार हमारे शुहदा के दरजात को बुलंद कर। गुज़िश्ता शब जो शहीद हुए हैं उन्हें शुहदाए करबला के साथ महशूर कर। जो जख्मी हैं उन्हें सेहत कामिला अता कर। परवरदिगार हमारी मिल्लत के अज़्म व हौसले को बुलंद से बुलंद कर। परवरदिगार अपने वली आखिर को इज़्ने ज़ुहूर अता फरमा। हाथों से अपनी रहमत और राफत और अदालत का परचम है।